जय माता दी। नमस्कार। अद्भुत प्रेरणा में आपका हार्दिक स्वागत है। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कि पूजा करते समय उबासी आने का क्या मतलब होता है, या पूजा करते समय उबासी क्यों आती है। इससे जुड़े सभी प्रश्नों के उत्तर हम इस वीडियो में आपको बताएंगे। अगर आप अपनी लाइफ में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सनातन धर्म में भगवान की पूजा अर्चना करना बहुत जरूरी होता है। यह व्यक्ति की आस्था को प्रकट करता है। लेकिन कुछ लोगों की शिकायत होती है कि वह जब भी पूजा अर्चना करने बैठते हैं तो उस समय उबासी आने लगती है। जानकारों की माने तो यह ऐसे ही नहीं होता है। इन सब के पीछे कई रहस्य छुपे हुए हैं। इनसे अलग अलग संकेत भी मिलते हैं। इनका जुड़ाव नकारात्मकता से लेकर भगवान से सीधे कनेक्शन से होता है। आइए जानते हैं इनसे मिलने वाले संकेत का क्या अर्थ है। नंबर 1, पूजा करते समय ध्यान न लगना। हम जब पूजा अर्चना करने बैठते हैं और उबासी या नींद आने लगती है तो इसका अर्थ है कि आपका मन और ध्यान भगवान की तरफ नहीं लग पा रहा है। मन अलग अलग विचारधाराओं में सक्रिय है। व्यक्ति के दिमाग में अलग अलग विचार तैरते रहते हैं, जिसकी वजह से व्यक्ति परेशान रहता है और मन एक जगह पर नहीं लग पाता। नंबर 2, नकारात्मकता भी हो सकती है वजह। वहीं पूजा करते समय उबासी या फिर नींद आने की वजह नकारात्मकता भी हो सकती है। आप जहां भी पूजा कर रहे हैं वहां आपको नकारात्मकता इफेक्ट कर रही है। वह आपके ध्यान को भटकाने का प्रयास कर रही है। वहीं जब पूजा से मन हटने लगे, धार्मिक ग्रंथों को पढ़ते समय या आरती करते समय शरीर में भारीपन लगने लगे तो समझ लेना चाहिए कि नकारात्मकता आपके आसपास मौजूद है। वह आपका कनेक्शन भगवान से नहीं होने देना चाहती। इसके लिए वह बाधा के रूप में दिक्कत पैदा कर रही है। इसलिए व्यक्ति को खुद पर और अपने विचारों की पवित्रता पर ध्यान देने की जरूरत होती है। मुझे आशा है कि यह जानकारी आपके लिए उपयोगी साबित हुई होगी। अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। ऐसी ही अन्य वीडियो के लिए जुड़े रहें अद्भुत प्रेरणा से। धन्यवाद।